नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल बाइक मेक में। पिछले वीडियो में आपने देखा कि साइन गाड़ी की किक जाम हो गई थी, जिसको हमें खोलने पर पता चला वाल्व टूट के पिस्टन में फंस गई थी, जिसकी वजह से किक जाम हो गई थी। अब ऐसा क्यों हुआ, चलिए जानते हैं। इसमें आपको हम बता रहे हैं कि इसकी जो टाइमिंग है जो कि आउट हो गई थी, जिसकी वजह से वाल्व बेंड हो गई और टूट गई और पिस्टन में फंस गई। ऐसा क्यों हुआ, चलिए हम आपको बताएंगे। इसमें टाइमिंग चेन को जिसे टाइट वो दबा के रखती है, जिसको हम टेंशनर भी कहते हैं, वह ख़राब हो जाने के कारण इसकी जो टाइमिंग है आउट हो गई और गाड़ी का ये हाल हो गई। और ऐसी बाइक संबंधित अच्छी वीडियो जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अपना यूट्यूब चैनल बाइक मैकेनिक को धन्यवाद।